वो जानवर जो स्पेस में भी जिंदा रहता है। सोचिए, कोई ऐसा जीव जो उबलते पानी, जमने वाली ठंड, जबरदस्त दबाव और यहाँ तक कि अंतरिक्ष के खालीपन में भी जिंदा रह सकता है। मिलिए टार्डिग्रेड से। टार्डिग्रेड बहुत छोटा होता है, लगभग स्क्रीन पर बने एक बिंदु जितना। लेकिन जब हालात जानलेवा हो जाते हैं तो ये गजब ट्रिक अपनाता है। ये अपने शरीर को सिकोड़कर एक सूखे गोले जैसा बना लेता है, जिसे टर्न स्टेट कहा जाता है। इस अवस्था में इसका मेटाबॉलिज्म लगभग शून्य हो जाता है और ये दशकों तक बिना पानी के जिंदा रह सकता है। ना ठंड का असर, ना गर्मी का, यहाँ तक कि रेडिएशन और स्पेस के वैक्यूम में भी बच जाता है। जानकर चौंक जाएंगे, टार्डिग्रेड असल में स्पेस में किए गए एक्सपेरिमेंट्स में भी जिंदा रहे थे। छोटे हैं लेकिन बेहद टफ। को ये मजेदार साइंस फैक्ट पसंद आया तो फॉलो जरूर करें। अगला सर्वाइवल फैक्ट किस पर बनाए?